गाइस, माय नेम इज आवेश, वेलकम टू माय चैनल। आज हमारे पास जो है डीजल गाड़ी आई हुई है एस क्रॉस। देख सकते हैं आप जो है ये क्या फॉल्ट बन रहा है। P0203 इंजेक्टर करंट ओपन सिलेंडर 3 हिस्ट्री में दिखा रहा है। ठीक है, अभी हिस्ट्री में दिखा रहा है तो मैं एक बार जो है इसको क्लियर करता हूँ। ये जो मैंने है क्लियर किया। अब रीड DTC नो DTC इधर पे भी जो है मैं एक बार स्टार्ट करता हूँ। मैंने क्लच पेडल दबाया और गाड़ी जो है स्टार्ट किया तो जो है हमारी चेक लाइट चली गई। अभी 2 सेकंड से भी रुको, ये 2 सेकंड, ये चेक लाइट आ गई। ठीक है, अभी चेक लाइट आ गई। अभी इधर पे जो है रीड फॉल्ट कोड जो है P0203 का फिर से इंजेक्टर करंट ओपन सिलेंडर 3 का जो है फॉल्ट बन गया। अभी मैं एक बार फिर जो है इग्निशन बंद किया, इग्निशन जो है चालू किया, इग्निशन चालू किया। अभी फिर मैं इसको जो है बैक जाता हूँ और जो है रीड फॉल्ट कोड फिर जैसे कि देख सकते हैं अभी जो है फिर हिस्ट्री में बन गया। अब ऐसे क्लियर मारते हैं तो 2 मिनट के लिए जो है उस पर पल्स आने लगता है। फिर जो है पल्स सिस्टम जैसे ही इधर पे चेक लाइट आ गई तो पल्स सिस्टम जो है कट ऑफ हो जाता है, मतलब पल्स आना बंद हो जाता है। ठीक है, इसको जो है मैं क्लियर करता हूँ। ये क्लियर किया, क्लियर हुआ। ठीक है, रीड डेटा स्ट्रीम पे गया और जो है इसमें 1 नंबर 2 नंबर इंजेक्टर नहीं आता है, इसमें जो है टोटल इंजेक्टर फील्ड दिखा रहा है। ठीक है, इस पर टोटल ओके किया। अभी जैसे कि रेशियो देख सकते हैं इसका जो है 0 है। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, ग्राफ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। ठीक है, ये जो है ग्राफ देख सकते हैं सीधी चल रही है। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, एक गाड़ी स्टार्ट किया जो है चेक लाइट चली गई। अभी जो है एकदम बराबर काम करेगा। जैसी ये चेक लाइट आई अभी देख सकते हैं ये ड्रॉप हो रहा है, ये रेस दिया तो देख सकते हैं ये ड्रॉप हो रहा है। और 3 नंबर इंजेक्टर में भी जो है मैं आपको पल्स सिस्टम दिखाता हूँ, वो आएगा नहीं। ठीक है, पहले तो मैं इग्निशन बंद करता हूँ। पज्जी है जो है ना, ये साइकिल मिल गई है इसको जो है रात में ये 7 बजे के टाइम घसना चालू कर देता है। ठीक है, इसको भी घसने की एक आदत है। इसको जो गाड़ी आए ना पहले तो उसको पानी मार के जो है पॉलिश मारता है। इसका सेट इसको इतना गाली देता है ना। उड़ीसा से कोई देख रहा ना, ये देख सकते हैं किसके डैडी है, देख ले। ठीक है, मैंने उधर पे जो है बल्ब लगाया। अभी जो है गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। ये जो है गाड़ी स्टार्ट किया। ठीक है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे कि देख सकते हैं जो है करंट नहीं आ रहा। ठीक है, LED ग्लो करना चाहिए, वो नहीं कर रही है। और जो है ये जो है इंजेक्टर 1 और 3 चलता है, 2 और 4 चलता है। ठीक है, अभी इसमें मैं क्या करूँगा, इसको जो है अभी समझ जो अपना जो है 2 और जो है 4, ठीक है, वो चलता है साथ में। और 1 और 3 इसका 1 नंबर जो है चल रहा है मेरे हिसाब से। 1 नंबर की सॉकेट निकाल के देखता हूँ, फिर उसमें पल्स आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो मैंने जो है 1 नंबर में लगा, तो 1 नंबर में जो है LED ग्लो कर रही है। ठीक है, ये LED जो है ग्लो कर रही है। तो मैं एक बार आपको जो है ऐसा भी फ्लैश बंद करके भी दिखाता हूँ। देख सकते हैं जो है LED ग्लो कर रही है। ठीक है, मीन्स जो है इसका ECM ही ख़राब है। अभी इसका फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो है ECM खोल लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ECM जो है रिपेयर करने के बाद जो है काम हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, अभी जैसा कि देख सकते हैं जो एक सॉकेट हटा के ये पतरा भी पूरा जो है सड़ा हुआ है और इधर जो है पूरा पानी जमा हो रहा है। ठीक है, एक सॉकेट हटा के जो है मैंने बाहर निकाला, तो जो है दूसरी सॉकेट निकाला। ठीक है, ये हमारा ECM जो है इजीली बाहर आ गया। तो देख सकते हैं इसकी ECM की हालत क्या है। इसका पार्ट नंबर जो है वो भी अच्छे से नहीं दिख रहा। ठीक है, ये हमारी जो है एस क्रॉस गाड़ी है, तो जो है ये ECM है। अभी इसको टेबल पे लेके जाते हैं। तो रिपेयर मैं नहीं करता हूँ, ठीक है ना, रिपेयरिंग का काम मैं नहीं करता, लेकिन है थोड़ी सी नॉलेज है। EPS UPS थोड़ा थोड़ा बना लेता हूँ। ठीक है, वीडियो में बने रहे। आपको जो है मैं रिपेयर मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन इसको जो है अभी रिपेयर करूँ। जैसा कि देख सकते हैं मेरा सेट जो है नहीं, तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, ये मैं खोल के रिपेयर करूँगा। अभी इसमें जैसे कि देख सकते हैं ये जो है मॉसफेट है,
ये अपना जो है, ये तो आपको सबको मालूम है कैपेसिटर है, ये आईसी है। और इसमें जो है इंजेक्टर की आईसी पीछे नहीं आती है, ठीक है। इंजेक्टर का जो सेक्शन है इसका ये लाइन से है, ठीक है। इसमें जैसे कि देख सकते हैं ये जो दो रजिस्टेंस, ये दो रजिस्टेंस जो है, ये दो रजिस्टेंस डाला हुआ है, ठीक है। और इसमें जो है यही वाला रजिस्टेंस खराब है। इसकी वैल्यू जो है 473 की वैल्यू जो है मैं दिखा देता हूँ। अल्तमस इसको पकड़, मैं 473 पे लगाया और उधर देख सकते हैं जो है वैल्यू मेगा में आ रही है। और दूसरे 473 पे लगाता हूँ तो जिसको इसकी वैल्यू जो है 37 किलो ओम्स आ रही, विच मीन्स ये जो रजिस्टेंस जो है सही है, ठीक है। काम जो है इसका हो जाएगा, ठीक है। अभी जैसा कि देख सकते हैं मैंने जो है रजिस्टेंस चेंज किया तो इसकी वैल्यू जो है सही आ गई, ठीक है। अभी जो है इसको इसका ये रजिस्टेंस है जूना वाला, ठीक है। अभी इसको जो है गाड़ी में फिक्स करते हैं, फिर जो है हमारा लॉकिंग और जो है फॉल्ट कोड वो भी देखते हैं, ठीक है। इसको जो है फटाफट पैक कर लेते हैं। अभी जो है मैंने इसको रिपेयर करके लाया, तो मैं जो है गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। तो देख सकते हैं सब जो लगा हुआ है और मैं वीडियो स्क्रीन पे भी आपको जो है दिखाऊंगा। ये स्कैनर भी मैं ऐसे ही छोड़ के गया था। अभी ये मैं इग्निशन ऑन किया, तो ये इंजन में गया, विटारा में होएगी मैनुअल ट्रांसमिशन, ठीक है। रीड फॉल्ट कोड तो देख सकते हैं जो है नो DTC आ रहा है, लेकिन नो DTC आता है 2 मिनट बाद जो है लाइट आ जा रही थी, मैं आपको दिखाया था। अभी जो है मैं स्टार्ट करता हूँ, ये मैंने गाड़ी जो है स्टार्ट कर दिया। अभी देख सकते हैं ये जो है एकदम परफेक्ट हो गई है, ठीक है। इतने देर में तो लाइट आ गई थी, आप लोग भी देखे थे वीडियो में, ठीक है। और इसका जो है रीड डेटा स्ट्रीम पे आपको दिखा रहा था, जो फैक्चुलेट कर रहा था। रीड डेटा स्ट्रीम पे जाऊंगा और जो है ये टोटल इंजेक्टर फ्यूल, ठीक है। अभी ये ग्राफ में लेके चल, जैसे कि देख सकते हैं हमारा ग्राफ जो है एकदम सीधा चल रहा है, स्टेबल। पहले देख सकते हैं पहले कैसा फैक्चुलेट कर रहा था पहले का और अभी का देख लेना आप, ठीक है। ये एक्सीलेटर दिया, इधर पे एक्सीलेटर दिया, इधर पे ग्राफ देखो ऊपर जाके जो है अपने लेवल पे चलने लगा, ठीक है। एकदम उस पे हमारा ECM का ही फॉल्ट था। हम ज़्यादा खेलने पे नहीं जाते भाई, जो चीज़ मालूम रहती है वो चीज़ जो है इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। ये देख सकते ग्राफ भी जो है एकदम परफेक्ट जा रहा है और इतनी देर में जो है लाइट भी नहीं आई। ये रेस भी देके छोड़ रहा हूँ, जो है लाइट भी नहीं आई, देख सकते हैं, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। किसी मोर इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू माई चैनल। तब तक के लिए सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। और इसको जो है सिम सील्ड करके लगा देंगे।